मैं इतनी सारी कारों के बीच अपनी कार को कैसे पहचान सकता हूँ कि कौन सी कार चोर चुरा के ले जा रहा है। लेकिन चलो फिर भी देखते हैं कि मैं पहचान सकता हूँ या नहीं। दोस्त, मुझे तो लगता है यही वाली कार चोर चुरा कर ले जा रहा है, लेकिन उसे देखने से पहले। बेटा मुझे देखकर इग्नोर मत करना। इस बार एग्जाम में जो भी पास होना चाहता है मैं पास कर दूंगी, लेकिन मेरा भी एक काम करना होगा। तुम्हें इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और अपने 5 सच्चे मित्र को शेयर करना होगा और जाते जाते कमेंट में माँ लिख दो। अरे, इसका तो पकौड़ा बन गया।